ऑयल रिपेयरिंग चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों। आज मैं दिखाने वाला हूँ BS6 का सोलरेस का प्रॉब्लम कैसा आप सॉल्व करना है, कैसा आपको सोलरेस पढ़ाना है, घुमाना है। तो चलिए देखिए, इधर में जो केबल लगा हुआ है, जो पहले आप केबल का ये जो नाट है उसको ढीला करके तो उसको टाइट करके आपको सोलरेस ज़्यादा होने से भी आप चेक कर सकता है। जब आप केबल का प्रॉब्लम नहीं है तो आपको क्या करना है, तो पहले ये नाट को आप चेक करना है, तो उसके बाद क्या करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। तो स्टार्ट करने का पहले आप मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना और टाइम ऐसा वीडियो आपको देखने को मिलेगा। तो पहले आपको ये क्या करना है, ये जो एस्केलेटर का जो नाट रहता है देखिए उस इधर में, तो ये नाट अंदर वाला नाट ढीला करके तो बाहर वाला नाट टाइट करके थोड़ा केबल ढीला करके आपको देखना है ये जो। उसके बाद देखिए वो उसका नीचे में एक स्क्रू का जैसा रहता है, देखिए ये केबल का नीचे में ये स्क्रू का जैसा रहता है, तो उसको आप थोड़ा ढीला करना है। ढीला करने से सोलरेस कमती होगा, टाइट करने से आपको ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए हम देखा लेता हूँ अच्छा से। देखिए इधर में देखिए इसका नीचे में, तो ये नाट आप ढीला करने से ये जो नाट है ये ढीला करके आपको सोलरेस कमती हो जाएगा, टाइट करने से ज़्यादा हो जाएगा। तो पहले आप सोलरेस ज़्यादा होने से भी ये केबल का जो नाट दिखाई दे रहा है तो उसको ढीला करके बाहर वाला को टाइट करके थोड़ा चेक करना है। जब केबल का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये नाट ढीला, जब सोलरेस कमाना है तो वो नाट को ढीला करना है, जब बढ़ाना है तो वो नाट को टाइट करना है।